अगर तुम्हारी सारी रीडिंग सीरियस रीड्स, कॉम्प्लिकेटेड रीड्स ही रहे तो तुम्हारा द फन ऑफ रीडिंग, द इंजॉयमेंट वो निकल जाएगा, उस वो तुम्हें रहेगा ही नहीं। एंड अगर किसी चीज को एंजॉय नहीं करते तो हम उसको सस्टेन नहीं कर पाओगे। सो इसी को सोचते हुए मैं कुछ ऐसे पीसेस हमेशा दूंगा विच विल बी ऑन द लाइटर साइड। वन ऑफ माय फेवरेट ऑथर्स फॉर दिस इज जग सुरैया। ये कि उनका एक आर्टिकल है जहाँ पे उन्होंने लोगों को कंपेयर करा है ट्रीज के साथ। कैसे दो टाइप के लोग होते हैं और कैसे दो टाइप के ट्रीज होते हैं, उनके बीच में पैरेलल उसने, ही हैज क्रिएटेड अ पैरेलल। आप देखोगे तो ये एक स्लाइस ऑफ लाइफ आर्टिकल है जिसमें ऑब्जर्वेशंस ऑफ लाइफ है, उनको ऑब्जर्व करा, उनके बारे में बताया। बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से लिखा गया, एक ऐसे तरीके से लिखा गया यू रिलेट विद इट। सो रीड सच पीसेस एंड दे विल हेल्प यू अंडरस्टैंड लाइफ अ लिटिल बेटर, एंड इफ नॉट एनीथिंग एल्स प्लेस अ स्माइल ऑन योर फेस। सो वो भी बहुत जरूरी है while रीडिंग। So make sure you read this article and then go through its analysis on readlite.in and check your levels of comprehension.